सवारी, झुक झुक चलती रेलगाड़ी। गोल गोल घूमे लोहे का पहिया, धम धम भागे सारी सवारियाँ। झटपट दौड़ी मुन्नी रानी, टुक टुक झाके खिड़की से नीचे। झुक झुक चलती रेलगाड़ी, रुक रुक बोले हर सवारी, झुक झुक चलती रेलगाड़ी। चलती रेलगाड़ी, रुक रुक बोले हर सवारी, झुक झुक चलती रेलगाड़ी। झुक झुक चलती रेलगाड़ी, रुक रुक बोले हर सवारी, झुक झुक चलती रेलगाड़ी। गोल गोल घूमे लोहे का पहिया, धम धम भागे। ये बच्चों की ट्रेन की तैयारी चल रही है क्या? अभी कब तक हो जाएगा ये कंप्लीट? क्या स्थिति? नेहरू पार्क के अंदर जो बच्चों की रेल चल रही है, अब इसको काम को बड़ा तेज़ी से किया जा रहा है। पहले जो है नगर निगम के फंड से हो रही थी, अब इसको स्मार्ट सिटी के फंड से पूरा कर रहे हैं। संभावना है कि आने वाले 2 से 3 महीने में जो है ये अपना आकार ले लेगी और चलने लगेगी। कितनी लागत आ रही है इसकी, कुछ अभी जानकारी? इसकी लागत में तो ये है कि पूरा 7 करोड़ का इसका प्रोजेक्ट है नेहरू पार्क का। इसके अंदर सभी काम है, जिसके अंदर एक हिस्सा जो है ट्रेन बनाने का भी है, और इसका जो है स्विमिंग पूल से इसकी पार्किंग अलग करने का है। और इसको इस तरह से बना रहे हैं कि इसकी एंट्री भी जो है एक ही गेट से होगी, अभी सभी दूर से इसकी एंट्री होती है। इसमें ये काम किया जा रहा है। इसके अंदर फिर बाद में गज़ीबो बनेंगे, नए फव्वारों का जो है निर्माण होना है। पुरानी हरियाली को भी जो है सहेजते हुए नए सिरे से इसके अंदर गार्डन भी तैयार करेंगे। क्या स्टेशन पुराना रहेगा या नया बनाया जा रहा है? नए स्टेशन का लोकेशन लगभग उन्होंने वहीं रखा है, ये स्मार्ट सिटी वालों ने इसके प्लानिंग में। कितने डब्बों की ट्रेन होगी, कुछ अभी प्लानिंग है ऐसी? डब्बे तो इसके अंदर जो है पुराने ही 2 रखे हुए हैं, और यदि अभी स्मार्ट सिटी के अंदर यदि गया है, इसके अंदर फेरबदल होता है तो इसके इंचार्ज अभी लोधी जी है, वो आपको बता पाएंगे। ये ट्रेन के ट्रैक को मजबूत करने के लिए क्या किया जा रहा है अभी? इसके अंदर जो है कंसल्टेंट जो भी इसके अंदर फिक्स किया गया है, उसके हिसाब से ही पूरी जो है सावधानी रखते हुए इसकी स्ट्रेंथ। बिल्कुल अभी जब से जो है स्मार्ट सिटी के अंदर ये गया है, तब से सबसे पहला काम इसमें जो है ट्रैक बनाने का ही हो रहा है, और ट्रेन को ही सबसे पहले चालू करने को प्राथमिकता दी। क्या आपकी भी तैयारियां की जा रही हैं आपकी तरफ से भी, कि जल्दी से जल्दी ये टिकट घर और ये सब तैयार हो जाए? नहीं, अब जैसे मैंने आपसे बताया, सारा प्रोजेक्ट जो है स्मार्ट सिटी के तहत है। इसके अंदर जब हरियाली का जब काम आएगा, तो तब हरियाली के रूप में जो है बगीचों को ये संचालन कौन करेगा? वह उद्यान विभाग या स्मार्ट सिटी? जो भी बनेगा इसके बाद में जो निर्णय होता है उद्यान विभाग का, जो कि यहाँ पे हेडक्वार्टर है, उद्यान विभाग भी कर सकता है। ओके ओके।